ये बच्चा आता है मेरे पास इस फोन का डिस्प्ले लगवाने और इस फोन के टूटने से इन दोनों पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है और ऐसा इन दोनों का कहना है। अब मुसीबत कौन सी है वो तो आपको लास्ट तक पता ही लग जाएगा। पहले तो हमारे चेले ने इंक्वायरी की आखिर बार बार मुसीबत इन्हीं पर क्यों आ रहा है। मैंने भी सोच लिया था इस बार भी लग रहा है इनकी मुसीबत अपने सर लेना पड़ेगा। तभी छोटू कहता है काहे एकदम चिरकुटा ही समझ लियो का। कहता है इस बार पैसे दूंगा और कहता है इस वीडियो से आपको हद से ज्यादा सब्सक्राइबर भी आएंगे, बस पार्टी देने के लिए तैयार रहना। मैंने भी कहा चलो देखते हैं। इनका फोन बनाकर रेडी कर दिया। खैर मुसीबत तो इन्होंने बताया नहीं